हेलो एवरीवन, मैं स्लेट पेंसिल का क्रंच करने जा रही हूँ। लेट्स स्टार्ट। Look at this. ऑसम टेस्ट है इसका। आप सुन सकते हैं। वेट बहुत ही अच्छा टेस्ट है इसका। मैंने अभी नाकुमट स्लेट बार और ब्रोकन स्लेट मंगवाया। उसका पार्सल मेरे पास 1-2 दिन में आ जाएगा। मैं उसकी अनबॉक्सिंग शेयर करूँगी और एक वीडियो बनाऊँगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। थैंक यू गाइस, बाय, टेक केयर।